बीजो आप क्या क्या कर सकते हैं एक विद्यार्थी होने के नाते मैं वे सारे काम कर सकता हूँ जो मेरे कार्य क्षेत्र में आते हैं त्रिजो अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है अन्य जीवों से मनुष्य महान है अन्य जीव अब भी बहुत पिछड़े हैं, जबकि मनुष्य ने जल थल और नभ पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया है चौथो धरती सा

प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सौ विस्तार में लिखिए कविता में कवि ने किन प्राकृतिक दृश्यों का चित्रण किया है कैसे कवि ने कविता में पहाड़ नदियां धरती आकाश हवा जैसे प्राकृत दृश्यों का चित्रण किया है कवि ने मनुष्य को असीम शक्ति से संपन्न बताया है वह कहता है कि मनुष्य चाहे तो पर्वतों को फोड़ सकता है वह चाहे तो नदियों के प्रवाह को मोड़ सकता है वह अगर ठान ले तो धरती और आकाश को जोड़ सकता है मनुष्य पवन सा गतिमान है इसलिए वह आकाश में ऊंची से ऊंची उड़ान भरने में समर्थ है प्रश्न बे प्रस्तुत कविता में मनुष्य के प्रति किस भाग्य अभिव्यक्ति हुई है और उससे हमें क्या प्रेरणा मिलती है प्रस्तुत कविता में मनुष्य को सर्वशक्तिमान बताया गया है उसकी आत्मा परमात्मा का रूप है इस दृष्टि से मनुष्य उजर अमर प्राणी है इससे हमें यह प्रेरणा मिलती है कि मनुष्य होने के कारण हमें अपने लक्ष्य ऊंचे रखने चाहिए हमें किसी काम को पहचान कर कठिन से कठिन कार्य करने में पीछे नहीं हटना चाहिए हमें निराशा होकर शिकार होकर अपने आप को कभी अशक्त नहीं अनुभव करना चाहिए तीजो धरती की शान से कवि का क्या तात्पर्य है भाव स्पष्ट कीजिए धरती की के शान से कवि का तात्पर्य है मनुष्य की गौरवपूर्ण उपलब्धियां है मनुष्य ने अपने बुद्धि बल से ऐसे अनेक कार्य करे है दिखाए कि असंभव माने जाते थे मनुष्य ने सभ्यता और संस्कृति के उच्च आदर्श कायम किए हैं उसने धरती पर के कभी प्राणियों के अपने सर्वश्रेष्ठ साबित कर दिया है इसलिए कवि मनुष्य को धरती की शान मानता है चौथो मनुष्य के लिए कोई भी कार्य असंभव नहीं है काव्य के आधार पर अपने विचार प्रकट कीजिए जहाँ अवश्य मनुष्य अत्यंत समर्थ प्राणी है वह चाहे तो पहाड़ों को फोड़ सकता है वह चाहे तो नदियों के प्रवाह की दिशा बदल सकता है वह मिट्टी से अमृत निचोड़ सकता है इस प्रकार मनुष्य हर असंभव कार्य को संभव बना सकता है पांच धरती की शान कविता का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए धरती की शान कविता में कवि ने मनुष्य को धरती का सर्वशक्तिमान प्राणी बताया है कवि ने अनुसार मनुष्य मनुष्य में अनेक प्रकार की शक्तियां छुपी हुई है। अपनी इन शक्तियों से नहीं पहचानता इसलिए वह असहाय बन जाता है सच यह है कि मनुष्य महाकाल बन सकता है उसकी आवाज युग बदल सकती है वह चाहे तो ऊंची से ऊंची उड़ान भर सकता है इस प्रकार कविता का केंद्रीय भाव मनुष्य को अपनी शक्तियों को पहचानने में प्रेरित करना है प्रश्न तरह निर्मल का भाव स्पष्ट कीजिए गुरु सा गतिमान पवन सा तेरी उड़ान है मनुष्य के पास बुद्धि की कमी नहीं है उसके पास बृहस्पति जैसी प्रतिभा है वह वायु जैसी गति रखता है वह चाहे तो आकाश से भी ऊंचा उड़ सकता है कवि कहना चाहता है कि यदि मनुष्य अपने अंदर छिपी शक्तियों को जागृत कर ले तो उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है बीजू धरती की शान तो भारत की संतान तेरी मुठियों में बंद तूफान है जहा प्रत्येक भारतवासी महान है उसमें अनंत शक्तियां छुपी हुई है वह अपने आप में तूफान जैसी शक्ति रखता है वह चाहे तो उसकी उपलब्धियों धरती का गौरव बन सकती है નિમ્મલિખિત પ્રશ્નો કે સમાનાર્થ શબ્દ લેખે પેલું ભૂચાલ તો જવાબ આવશે ભૂકંપ ચોથું તોફાન જવાબ આવશે કહર પાંચમું અમૃત જવાબ આવશે સુધા છઠ્ઠું ધીર તો યુક્ત હિંમત અપના નિ શબ્દો કે વિમોલ શબ્દ લીખીએ પેલો અમૃત તો જવાબ આવશે ઝહર બીજું અંબર તો જવાબ આવશે ધરતી तृतीय अमर तो जवाब वाशे गहरा प्रभाव पड़ना चौथ धीर जवाब वाशे अधीर पांचव भीर जवाब वाशे कायर सठू पाप तो जवाब वाशे पुण्यों जीवन तो मृत्यु सही विकल्प चुनकर लिखिए तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को बी फोड़ दे पृथ्वी के लाल तेरा हिमगिरी सा भाल तीजू खाली जगह को तू जान जरा शक्ति पहचान ए नीच तू जो अमर हिम्मत से ले तो सी काम सातवां काव्य पंक्ति का पूर्ण कीजिए धरती खालिजग महान है धरती की शांत भारत की संतान तेरी मुठियों में बंद तूफान है मनुष्य तू बड़ा महान है तु जो उड़ान है रे तू जो अगर हिम्मत से काम ले तो गुरु सा गतिमान पवन सातु गतिमान तेरी नभ से ऊँची उड़ान है थैंक यू